धनबाद में 4 दिनों से हो रही मूसलाधार बारिश से आम जनजीवन अस्त व्यस्त, कई घर और सड़कें हुए जलमग्न। बंगाल की खाड़ी पर बने दबाव का असर धनबाद में पिछले 4 दिनों से देखने को मिल रहा है। 4 दिनों से हो रहे लगातार मूसलाधार बारिश से धनबाद जिले के कई इलाके जलमग्न हो गए हैं। शहर के कई इलाके बारिश की पानी में डूब गया है। यहाँ तक कि सड़कों पर भी 3 से 4 फीट तक पानी जमा हो गया है। सरायडेला के कई इलाकों में घरों में पानी 3 फीट तक जमा है, जिससे लोगों का जीना मुहाल हो गया है। आया के कई इलाकों में घर पानी में डूब गया है। बारिश के बाद जल जमाव का यह दृश्य हैरान करने वाला है। सड़कों पर हो रहे जल जमाव ने नगर निगम की ड्रेनेज सिस्टम का पोल खोल कर रख दिया है। हम आपको बताएं कि मौसम विभाग ने धनबाद के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया था। इसका असर देखने को मिल रहा है। शुक्रवार की रात से ही शुरू हुई बारिश सोमवार तक जारी है। अनुमान है कि मंगलवार को भी दिन भर बारिश होगी। अब बुधवार को ही मौसम साफ होने का अनुमान है। बारिश की वजह से बाजारों में सन्नाटा पसरा हुआ है। सड़कों पर जगह पानी जमने की समस्या आ रही है। पुराना बाजार और हीरापुर हटिया में सड़कों पर कीचड़ वाली स्थिति देखने को मिला। मौसम विभाग ने अगले 2 दिनों तक मौसम में बहुत अधिक बदलाव की संभावना नहीं जताई है। बारिश की वजह से अधिकतम तापमान नीचे गिर गया है और गर्मी से राहत